मशीन ये ओरिजिनल की पहचान होती है, पैरासस इम्बोज है सर। ये देखो, आपको कहीं नहीं जाना है भाई साहब, जाकिर स्विंग मशीन पे आना है। दिल्ली में सबसे सस्ता मशीन आपको मिलेगा, सबसे बढ़िया मशीन में होलसेल रेटों में, आधे रेटों में मशीन मिलेगी। अगर कोई मशीन 20,000 की है, वो आधे रेटों में 10,000 में मिल जाएगा। सेकंड हैंड मशीन A to B सेकंड हैंड मशीन आपको 16,000 में मिल जाएगी, और नया मशीन आप लेंगे तो नया मशीन आपको हमारे पास में 24,000 के रेट में मिल जाएगा। यहाँ से कर्नाटका, मध्य प्रदेश, यूपी, बरेली, बिहार, गुजरात, तेलंगाना, हैदराबाद, रामपुर, लखनऊ, गोंडा, बस्ती, महाराजगंज, नेपाल, गुजरात और ऑल स्टेट माल जाता है। बाहर भी, अदर कंट्री भी हम लोग बाहर भेजते हैं। और सबसे ज्यादा जो सेल होने वाली मशीन है ना, हमारे पास काज मशीन की मशीन होती है, काज की मशीन होती है जो सबसे ज्यादा हमारे पास सेल होती है। अच्छा। ये काज मशीन होती है, सिर्फ 35,000 में मशीन मिलेगी। मार्केट में 55-60 का रेट है, मेरे पास 35 में मिलेगी। उसके साथ में आपको गिफ्ट भी दिया जाएगा। ये रेक्सीन पे चलने वाली मशीनें रखी हुई है, ये देखो काफी अच्छी कंडीशन की मशीन है। ये रेक्सीन सोफे बैक पे लेदर पे चलती है, बड़े शटल वाली मशीन है। जीएसटी नंबर भी हमने यहाँ पे लगा रखा है, जीएसटी नंबर, मोबाइल नंबर। जाकिर स्विंग मशीन कंपनी है, यहाँ पर काफी बड़ी कंपनी है। देखिए जुग्गी की मशीन लगी है, इस तरह कंडीशन देखिए भाई साहब, बहुत बढ़िया कंडीशन में है। एक मशीन भी मंगाएंगे ना तो आपके घर पे हम मशीन भेज देंगे, पेमेंट जो होगा आपके घर पे ले लेंगे। COD कैश ऑन डिलीवरी हमारे पास में अवेलेबल होता है। आपको मशीन मंगाना है तो अपना मशीन व्हाट्सअप करवाओ, फोटो मंगाओ, मशीन चॉइस करो और अपना एड्रेस भेजो और घर बैठे मशीन मंगाओ। प्लास्टिक की PMD मशीन बोलते हैं, ये भी काफी सस्ता प्राइस होगा, सिर्फ आपको 30,000 में मिलने वाला है। आपको बहुत अच्छी है, सेकंड हैंड मशीन है, ओनली 12,000 का, 12,000 रुपए का मिलेगा आपको। दोस्तों ये जो रास्ता आ रहा है ना, ये ईस्ट आजाद नगर मेट्रो स्टेशन से सीधा रास्ता आ रहा है। उधर से आप आओगे ना तो यहाँ पर देख सकते हैं सर की शॉप पड़ने वाली है, जाकिर स्विंग मशीन के नाम से। बाकी आप चेक कर सकते हैं, पूरी की पूरी सर का शोरूम रहेगा और सामने ही देख सकते हैं आप जाकिर भाई आपको शॉप पर मिल जाएंगे। तो जाकिर भाई कैसे हैं आप? बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। तो जाकिर भाई आज हमारे व्यूअर्स के लिए क्या वैरायटी लेके आ चुके हैं आप? सर वैरायटी हम ये लेके आए हो ना, ये हमारा पहले नंबर तो आप शोरूम हमारा दिखाओ, कितना बड़ा हमारा शोरूम है यहाँ पे, और पूरा माल खचाखच भरा होगा। स्पेयर पार्ट से लेके मशीन से लेके सारा आपको यहाँ पे भरा हुआ मिलेगा सर आपको। अच्छा, सारी चीज मिल जाएगी? सारी चीजें मिल जाएंगी। और ये देखिए आपको सेकंड हैंड मशीन A to B सेकंड हैंड मशीन आपको 16,000 में मिल जाएगी, और नया मशीन आप लेंगे तो नया मशीन आपको हमारे पास में 24,000 के रेट में मिल जाएगा आपको। अच्छा, मतलब ये तो सर जो आप सेकंड मशीन दिखा रहे हो, न्यू मशीन दिखा रहे हो? ये सेकंड मशीन है, कुछ दिन का चला हुआ है, 15-20 दिन का चला हुआ है। और उसके बाद में ये देखिए इसमें हमारे पास में इस तरीके का फ्लैट लॉक है, सिलाई मशीन है। और अच्छा। ये देखिए पूरा मशीन इस तरीके का पूरा आपका, ये देखिए पूरी मशीन लगी हुई है यहाँ पे, आपको मिल जाएगी हमारे पास में। हर तरीके की मशीनें मिल जाएंगी हमारे पास में। और जुग्गी की मशीन भी हमारे पास लगी हुई है, देखिए जुग्गी की मशीन लगी है इस तरह कंडीशन देखिए भाई साहब, बहुत बढ़िया कंडीशन में है, अच्छी कंडीशन में मशीन मिल जाएगी आपको। और इस तरीके का पूरा हमारे पास नया मशीन मिल जाएगा आपको, नया मशीन मिल जाएगा, कैसी मिल जाएगा, स्टीम प्रेस वगैरह मिल जाएगा, बटन मशीन आपको मिल जाएगी इस तरीके की। और आपको हमारे पास में हर प्रकार की हर तरीके की मशीनें अवेलेबल होता है, COD अवेलेबल होता है। मैं आगे चलता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरीके की पूरी मशीनें हमारे पास यहाँ पे लगी हुई हैं। स्पेयर पार्ट्स भी होलसेल में लेना है तो स्पेयर पार्ट्स भी आपको मिल जाएगा यहाँ पर। और जाकिर स्विंग मशीन ब्रूस के ऑथराइज डीलर है, ब्रूस कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर है जी। और GST नंबर भी हमने यहाँ पे लगा रखा है, GST नंबर, मोबाइल नंबर। जाकिर स्विंग मशीन कंपनी है, यहाँ पर काफ़ी बड़ी कंपनी है। और अपना ये गोडाउन है, यहाँ पे गोडाउन पे आप गए थे अभी, आपने देखा है। तो जाकिर भाई आप कहाँ लेके आ चुके हैं आप? मैं भैया मैं आपकी बार लाया हूँ आपको समुंदर में लाया हूँ, बिल्कुल डुबकी लगाने वाला हूँ यहाँ पर। ये देखो भाई साहब, मशीनों की लाइन लगी हुई है पूरी, आप देख सकते हो कंडीशन देखो मशीनों की। और ये देखो पूरा स्टॉक, आप चलते रहोगे 10 मिनट चलोगे, लाइन खत्म नहीं होने की भाई साहब। 1 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट, 6 मिनट, 7 मिनट, 10 मिनट, ये देखो लाइन अब खत्म हुई है भाई साहब। ये देखो कंडीशन देखो मशीन की, काफी गुड कंडीशन की मशीन है। और सबसे ज्यादा जो सेल होने वाली मशीन है ना, हमारे पास काज मशीन की मशीन होती है, काज की मशीन होती है जो सबसे ज्यादा हमारे पास सेल होती है। अच्छा। ये काज मशीन होती है, सिर्फ 35,000 में मशीन मिलेगी। मार्केट में 55-60 का रेट है, मेरे पास 35 में मिलेगी। उसके साथ में आपको गिफ्ट भी दिया जाएगा। अच्छा, गिफ्ट भी देने वाले आप हमारे व्यूअर्स को? हाँ जी भाई साहब, अभी दीपावली में हमने ऑफर निकाला था, काफी गिफ्ट हमने बांटे हैं, काफी मशीनें भी हमारी सेल हुई हैं। और उसके बाद में भी हमने 2 कंटेनर माल फिर उतार दिया यहाँ पे, ये देखो सामने, ये देख सकते हैं गाइस, स्टॉक आपको भरपूर मिलेगा। उसके बाद दीपावली के बाद में 2 कंटेनर हमने माल उतार दिया यहाँ पे। और सामने भी आप देख सकते हो काफी स्टॉक में माल, मात्रा में माल भरा होगा। और जिधर आप नजर घुमाओगे ना सर, उधर आपको माल ही माल मिलेगा। अच्छा जाकिर भाई, माल मिलेगा। जाकिर भाई एक चीज बताओ, जैसे कि ये जो मशीन आप दिखा रहे हो, ये कितने रुपए में दे दोगे? 10,000 वाली मशीन 10,000 में मिलेगी आपको।
10,000 वाली मशीन सिर्फ 10,000 में मिलेगी जी। सिर्फ 10,000 में, इससे ज्यादा आपको नहीं लेंगे हम आपसे। ये नहीं है, बहुत से लोग बोलते हैं भैया वीडियो में बताते हैं कुछ और देते कुछ और हैं, तो जो रेट बताएंगे सर वही रेट मिलेगा आपको। और कंडीशन आप देखोगे ना भाई साहब, बिल्कुल बुलबुल का बच्चा देखो भाई साहब, हीरो मिलेगी, हीरोइन मिलेगी भाई साहब, हीरो भी और हीरोइन भी साथ में। और ले जाओ और अपना वर्क करो, अपना काम करो, बिजनेस चलाओ, फैक्ट्री चलाओ। 10 मशीन, 500 मशीन, 1 मशीन, 2 मशीन, जितना भी ऑर्डर करना है घर बैठे ऑर्डर करो और घर पे ही अपने मशीन मिलेगी। आपके घर पे मशीन मिलेगी, आपको आने की जरूरत ही नहीं है भाई साहब। ऑर्डर करो और घर बैठे मशीन मंगाओ। 1 मशीन भी मंगाना है ना तो घर बैठे मशीन मंगाओ, अपने घर पे फोन करो और व्हाट्सएप पे एड्रेस भेजो, अपने घर पे मशीन मंगाओ। सीओडी कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल हमारे पास में। अच्छा, घर बैठे आप पेमेंट दे सकते हो, मशीन पहुंचने के बाद भी पेमेंट दे सकते हो आप। अच्छा, कंडीशन आपको हमारे पास मिलेगी बिल्कुल गुड, ब्यूटीफुल, कर गई चुल। ये देखो बिल्कुल कंडीशन ऐसी मिलेगी भाई साहब, बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में मिलेगी मशीन आपको इस तरीके की। देखो और मैं आपको दिखाता हूं, ये देखो ये रेक्सीन पे चलने वाली मशीनें रखी हुई हैं। ये देखो काफी अच्छी कंडीशन की मशीन है। ये रेक्सीन सोफे बैक पे लेदर पे चलती है, बड़े शटल वाली मशीन है। और ले जाओ अपना काम करो, बिजनेस स्टार्ट करो। यहाँ पर कम से कम 400 मशीन लगी हुई है, 400 मशीन लगी है बड़े शटल में, 400 मशीन। अच्छा, 400 मशीनें लगी हुई है। जैसे कि आप जाकिर भाई, ये मशीन जो तुमने दिखाई है मेरे को, इसका प्राइस क्या होगा? प्राइस इसका बहुत सस्ता होने वाला है। मार्केट में 15-14 ऐसे लोग बताते हैं ना, सिर्फ मेरे पास में आपको 12,000 में, 10,000 में मिल जाएगा आपको। 12,000 10,000 हाँ, ये देखो ये सारा ऑर्डर है माल। ये देखिए जा रहा सर, सिलाई निकली हुई है मशीनों की। देखो सिलाई निकली हुई है मशीनों की, ये देखो इस तरीके की सारी सिलाई निकली हुई है भाई साहब मशीनों की। और ये देखो भाई साहब पार्सल जा रहा है, ये देखो पार्सल, ये देखो सब पार्सल जा रहा है। ये आंध्र प्रदेश जा रहा है, कर्नाटका जा रहा है, ये आपका बरेली जा रहा है, वो सामने गोरखपुर का माल स्टॉक रखा हुआ है। नया मशीन भी आपको यहाँ पूरा स्टॉक मिलेगा, नया मशीन। अच्छा, नया मशीन चाहिए, नया मशीन भी आपको पूरा मिलेगा। कांच की मशीन, बटन की मशीन, सिलाई मशीन, जो भी मशीन चाहिए, नया भी पुराना भी सब मिलेगा आपको। और फ्लैट लॉक मशीन देखो, टी शर्ट लोवर पे चलती है, फ्लैट लॉक मशीन बोलते हैं इसको। और इधर से आप चेहरा दिखा दिए सर, ये देख सकते हैं जिस तरीके की मशीन आने वाली है, बहुत बढ़िया मशीन है सर, बिल्कुल गुड कंडीशन। और मशीन ये ओरिजिनल की पहचान होती है, पैरासस इम्बोज है सर, ये देखो। और ये W500 फ्लैट लॉक बोलते हैं। कंडीशन देखो सिर्फ 16,000, मार्केट में 25,000 है, मेरे पास 16,000 में। और काफी स्टॉक लगा है, कम से कम 30 से 40-50 मशीन पड़ी हुई है। अच्छा, जैसे कि आप ये मशीन जो हमें दे रहे हो, सेकंड मशीन है जैसे सेकंड भी हमारे पास, नया भी है। ये सेकंड का रेट है बिल्कुल नई जैसे है, सेकंड नहीं बोलो उसको, नया बोलो भाई साहब। ये जो मशीन है जाकिर भाई, इसके साथ में जो आप स्टैंड टेबल देने वाले हो, वो मैं नया दूंगा, वो भी दिखाऊंगा आपको। वीडियो पूरा देखो, वो भी दिखाऊंगा मैं लास्ट में आपको। और ये देखो आपको इस तरीके का पूरा कांच का मशीन, नया मशीन सिर्फ 60,000 में। कांच मशीन, नया मशीन 60,000 में। लूटो भाई साहब, ले जाओ फ्री में ले जाओ। यहाँ पे आपको अगर काम चालू करना है ना, बिजनेस करना है ना भाई साहब, तो पैसे बचाना है तो यहाँ पर आओ जाकिर स्विंग मशीन पे। दिल्ली में एड्रेस पड़ेगा, बार बार बोल रहा हूँ, दिल्ली में एड्रेस पड़ेगा। बहुत से वो लोग बोलते हैं भैया कहाँ से बोल लो, कहाँ से बोल लो, दिल्ली का नाम सुनते ही फोन काट देते हैं। अच्छा, तो एक बार ना भैया अपना पूरा एड्रेस और बताओ हमारे व्यूअर्स को। एड्रेस पहले बाद में बताऊंगा भाई साहब, पहले मशीन दिखाओ। देखो 12,000 की मशीन बिल्कुल फ्री में लेके जाओ भाई साहब, 10,000 रुपए में मशीन लेके जाओ, ओवरलॉक इंटरलॉक मशीन। और एड्रेस हमारा पड़ेगा भाई साहब शंकर नगर, दिल्ली में एड्रेस पड़ेगा। मेन रोड, जाकिर स्विंग मशीन, बच्चा जाने जाकिर स्विंग मशीन को। और यहाँ पर देखो पूरा ओवरलॉक मशीन, 4 थ्रेड मशीन सारी लगी हुई है। और सामने आपकी ये सारी कांच की मशीन लगी हुई है। यहाँ पर सबसे ज्यादा सेल होती है हमारे पास कांच की मशीन सर, जुक्की मेड इन जापान मशीन। और कंसाई PMD मशीन लगी हुई है यहाँ पे। और 3 सिलाई मशीन भी लगी हुई है हमारे पास, 3 सिलाई मशीन भी लगी हुई है यहाँ पे। मतलब आपको हर प्रकार की मशीन हमारे पास मिलने वाली है भाई साहब, हर प्रकार की मशीन। ये देखो टिपिकल की। और अंदर जाइए सर, इधर आइए, मैं खुद चलता हूँ, इधर आइए सर। ये देखिए गाइस, ये देखो सर, मशीन है, ये सारी टिपिकल की बड़े शल की मशीन लगी है। ये आपकी कटर वाली मशीन जो धागा ऑटोमेटिक काटती है भाई साहब, ये सारी कटर वाली मशीन है। लाइन से देखोगे ना, नजर उठा के 10 मिनट लगेगा आपको नजर उठाने देखने में, इतना मशीन स्टॉक लगा हुआ है। ये आपकी टाकी की मशीन 1850 वाली मशीन है, टाकी मशीन बोलते हैं इसको जी। सर रेट क्या रहने वाला है भाई साहब? रेट ऐसी है ना, बिल्कुल चमचमा पीस है भाई साहब, कम दिन की चली हुई है, कम दिन का यूज करा हुआ मशीन है जी। हाँ, बहुत कम दिन का यूज करा हुआ मशीन है भाई साहब, बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में। और इसकी सिलाई देखो भाई साहब, ये देखो सिलाई कितनी बढ़िया सिलाई निकली हुई है। सिर्फ आपको 20,000 में मिलेगा। अच्छा, 20,000 रुपए की रेंज के अंदर मिल जाएगी। उसके बाद ये फोल्डिंग की मशीन है, साइड मुंडा मशीन बोलते हैं, ये भी मिल जाएगा आपको। अच्छा, और हर प्रकार की मशीन, कोई मशीन चाहिए, जिगजैग की मशीन चाहिए, जिगजैग मिल जाएगा आपको। सामने रखिए बड़े शटल की मशीन, जिगजैग चाहिए, पिगजैग चाहिए,
कुछ भी मशीन चाहिए आपको, सारी मशीन मिल जाएगी हमारे पास आपको। ये देख सकते हैं जिस तरीके की सारी मशीनें आपको मिलने वाली है, क्वांटिटी आपको भरपूर मिल जाएगा। और आपको किस तरीके की मशीन चाहिए, मतलब आपको क्या काम करने के लिए मशीन चाहिए, वो भी आप यहाँ पर कॉल करके बताओगे तो वो सारी जानकारी आपको दी हमारे पास भैया सारी प्रकार की मिलेगी। आपको कुछ भी चाहिए ना, कोई प्रकार की मशीन चाहिए, यहाँ पे हर प्रकार की मशीन है, हर ब्रांड की मशीन है, आपको सारी मिल जाएगी। काली मशीन को काली मिल जाएगी, गोरी मशीन कहोगे गोरी भी दिला देंगे आपको, गोरी मशीन भी मिल जाएगी आपको। और यहाँ पर सारी मशीन मिलेगी आपको, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा आपको, हर प्रकार की मशीन मिलेगी भाई साहब, और हर तरीके की मशीन मिलेगी आपको। ये देखो, ये डबल नीडल मशीन है, डबल नीडल मशीन मिल जाएगी आपको। इस तरीके का सोनेक्स की मशीन मिल जाएगी आपको, सोनेक्स वाली मशीन मिल जाएगी आपको, काफी सस्ता रेट था। नया मशीन भी मिल जाएगा आपको। पार्सल सारा जा रहा है, सब पार्सल जा रहा है, अपना भी मशीन ऑर्डर करो और घर बैठे मशीन मंगाओ। तो इस तरीके से गाइस आप अपने यहाँ पर घर बैठे मशीनें मंगा सकते हैं। अब आपको दूसरे गोडाउन के अंदर लेके चल रहे हैं। ये देखो बराबर में है सर, ये बराबर में ही है, ये देखिए, ये देखिए, ये बराबर में ही है, ये देखिए। ये हमारे भाई साहब भी आए हुए मशीन लेने के लिए। और इस तरीके का अंदर जाइए सर, दिखाइए, देखिए स्टैंड टेबल इस तरीके का नया होता है। और ये देखिए, अच्छा ये सारा का सारा लगा हुआ है। हाँ, और ये देखो भैया, ये आ रहा है, क्या है ये क्या चीज है इमाम भाई? ये थर्माकोल है, इसमें मशीन पैक होके जाता है। अच्छा, इसके अंदर पैकिंग होके आती मशीन है। पैक होके आता है। अभी पूरी गाड़ी आई है, 2 गाड़ी आई है, देखो गाड़ी वहाँ उतर रही है, रोड पे, मेन रोड पे गाड़ी उतर रही है, इस तरीके से पूरा गाड़ी उतर रही है जी। और इसमें मशीन पैक होता है ताकि मशीन डैमेज ना हो, टूटे ना मशीन, फूटे ना मशीन, सेफ्टी से जाए पूरा मशीन, ना टूटेगा ना फूटेगा, मशीन बढ़िया आपके पास पहुंचेगा और बढ़िया मशीन आपको मिलेगा। और अपना काम करो, बिजनेस स्टार्ट करो और घर बैठे मशीन मंगाओ। आपको जुग्गी की मशीन, पुक्की की मशीन, सारी मशीन आपको मिलेगी यहाँ तो पे। जाकिर भाई जैसे बॉक्सिंग रखी है, किस किस चीज के बॉक्स रखे हुए हैं यहाँ पर? ये सारा स्पेयर पार्ट्स है। और अच्छा। ये देखिए बटन की मशीन, ये बटन की मशीन मिल बटन जाएगी। मशीन काफी अच्छी कंडीशन में है। ये नया मशीन आपको मिल जाएगा। और उसके बाद में इस तरीके का पूरा माल पैक होके जाता है। देखो इस तरीके से पूरा माल पार्सल जा रहा है, सामने स्टैंड टेबल की पूरा स्टॉक लगा हुआ है। तो आपको कहीं नहीं जाना है भाई साहब, जाकिर स्विंग मशीन पे आना है। दिल्ली में सबसे सस्ता मशीन आपको मिलेगा, सबसे बढ़िया मशीन में, होलसेल रेटों में, आधे रेटों में मशीन मिलेगी। अगर कोई मशीन 20,000 की है, वो आधे रेटों में 20,000 10,000 में मिल जाएगा। तो आपको पैसे बजट कम खर्चा करके और ज्यादा मशीन लेनी है तो जाकिर स्विंग मशीन पे आओ। लुटने से बचो, फ्रॉड से बचो और जाकिर स्विंग मशीन पे यहाँ पे विजिट करो और मशीन ले जाओ। नहीं टाइम है तो ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो और घर बैठे मशीन मंगा सकते हो। पेमेंट भी आप अपने घर पे दे सकते हो। तो बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने इतनी सारी जानकारी दी हो हमारे व्यूअर्स के लिए और इतनी अच्छी मशीन इतने कम रेट के अंदर प्रोवाइड करा दिया आपने। बाकी दोस्तों मैं तो यही कहना चाहता हूँ, एक बार आप इनके यहाँ पर विजिट कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। इनके पास आपको काफी सारी क्वांटिटी मिल जाएगी, रेट अच्छा मिलने वाला। तो आप यहाँ से ले सकते हैं। जाकिर स्विंग मशीन एक काफी ब्रांड कंपनी है, काफी बड़ी कंपनी है और आप लोग ऑर्डर दे सकते हैं। ऑर्डर देके आप अपने घर पे भी मंगा सकते हैं। हमारे पास काफी फैसिलिटी है, काफी बड़ी कंपनी है। बड़ी कंपनी का मतलब ये होता है कि आप कहीं भी मशीन मंगाते हो ना तो आपके घर पे मशीन भेज दिया जाएगा। एक मशीन भी मंगाएंगे ना तो आपके घर पे हम मशीन भेज देंगे। पेमेंट जो होगा आपके घर पे ले लेंगे। COD कैश ऑन डिलीवरी हमारे पास में अवेलेबल होता है। आपको मशीन मंगाना है तो अपना मशीन व्हाट्सअप करवाओ, फोटो मंगाओ, मशीन चॉइस करो और अपना एड्रेस भेजो और घर बैठे मशीन मंगाओ। 1 ईयर की गारंटी भी देते हैं, वारंटी भी देते हैं, 1 साल की वारंटी भी देते हैं। कुछ प्रॉब्लम भी आता है ना तो मशीन हम रिटर्न मंगा लेते हैं। अच्छा। और मशीन हम यहाँ से भेज देते हैं। यहाँ से कर्नाटका, मध्य प्रदेश, यूपी, बरेली, बिहार, गुजरात, तेलंगाना, हैदराबाद, रामपुर, लखनऊ, गोंडा, बस्ती, महाराजगंज, नेपाल, गुजरात और ऑल स्टेट माल जाता है। बाहर भी, अदर कंट्री भी हम लोग बाहर भेजते हैं। सऊदी अरब, दुबई, कतर, हर जगह हमारा माल जाता है। तो अच्छा। आप लोग जो है ऑर्डर दे सकते हैं और मशीन अपना घर बैठे मंगा सकते हैं। एक मशीन, 20 मशीन, 50 मशीन भी ले सकते हैं, 200 मशीन, 500 मशीन भी ले सकते हैं। विजिट भी कर सकते हैं हमारे पास में। अगर आपको ज्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो आप विजिट कर लो। 1-2 मशीन मंगाना है आप ऑर्डर देके मंगा लो, वीडियो कॉल कर लो, वीडियो कॉल में मशीन दिखा देंगे, मशीन पसंद कर लो और कैश ऑन डिलीवरी में आपके घर पे हम पहुंचा देंगे। तो गाइस आज देख सकते हैं हमने इतने सारे आपको कलेक्शन दिखाए, इतनी सारी वैरायटी दिखाई है, किस तरीके से माल जाएगा सब कुछ बता दिया है। तो आपको अगर ऑर्डर करना है तो डायरेक्ट स्क्रीन पे जो नंबर चल रहा है उस पर जाकर के आप ऑर्डर कर सकते हैं। बाकी आपको बता दूं इनकी शॉप है दिल्ली के गांधीनगर पड़ता है ये एरिया, इसके अंदर इनकी शॉप पड़ती है। बाकी आप आने के लिए ना एड्रेस मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से एड्रेस लेकर के आप इनके साथ विजिट कर सकते हैं। बाकी कॉल करके सारी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर न्यू कलेक्शन के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।